सभी YouTube देखने वालों से मेरा प्यार भरा नमस्कार। सत्य ही है, सच की जीत घरेलू नुस्खे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जन कल्याण के लिए जो लोग नींद में सोते समय दांत किटकिटाते हैं, जोर जोर से दांत पीसते हैं, इसके लिए सरल घरेलू उपाय बताएंगे और नींद में दांत कटकटाने के कारण के बारे में भी जानकारी देंगे। व्यक्ति हो चाहे छोटा बच्चा हो, दांत किटकिटाने की समस्या से परेशान रहते हैं तो इस घरेलू उपाय से, इस प्रॉब्लम से हमेशा के लिए छुटकारा पाया जा सकता है। व्यक्ति या बच्चों में दांत किटकिटाने की एक बहुत ही कॉमन समस्या है। नींद में दांत किटकिटाने को ब्रुक्सिज्म कहा जाता है और अक्सर व्यक्ति व बच्चे गहरी नींद में सोते समय इससे प्रभावित होते हैं। नींद में दांत किटकिटाने का मुख्य कारण है पेट में कीड़ों का होना। तो सबसे पहले इन पेट के कीड़ों को नष्ट करना बहुत ज़रूरी है। पेट में कीड़ों को नष्ट करने के साथ साथ कुछ सावधानी और परहेज करने से हमेशा के लिए दांत किटकिटाने की समस्या से बचाव कर सकते हैं। पेट में कीड़े और दांत किटकिटाने की समस्या से बचने के लिए साफ सफाई का पूरा ध्यान रखें। पानी और दूषित भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। भोजन करने से पहले हाथ अच्छी तरह से धोने से पेट में गंदे कीटाणु प्रवेश नहीं करेंगे। इस तरह की छोटी छोटी सावधानी रखने से पेट में कीड़ों की समस्या से बचाव हो जाता है। बच्चों के पेट में कीड़े होने का प्रमुख कारण है मीठा ज़्यादा खाना, क्योंकि बच्चे ज़्यादातर मिठाई, चॉकलेट जैसी मीठी चीज़ों का सेवन अधिक करते रहते हैं, जिस कारण से बच्चों के पेट में कीड़े पनपने लगते हैं और इस वजह से नींद में दांत किटकिटाने लगते हैं। दांत किटकिटाने की समस्या से छुटकारा पाने के लिए सबसे पहले पेट में कीड़ों को नष्ट करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके लिए बहुत ही सरल घरेलू नुस्खा बताएंगे जिससे 100% लाभ मिलेगा। पहला नुस्खा पेट में कीड़ों को नष्ट करने का बताएंगे और दूसरा दांत किटकिटाने के बारे में बहुत ही सरल घरेलू उपाय बताएंगे। इन दोनों का 3 दिन से लेकर 1 सप्ताह में असर देखने को मिल जाएगा। नुस्खा इस तरह प्रयोग करना है। सुबह उठते ही बच्चे 15 ग्राम गुड़ खाकर 15-20 मिनट आराम करें और बड़े व्यक्ति को 30 ग्राम गुड़ खाकर 15 से 20 मिनट तक आराम करना है। इससे आंतों में चिपके हुए सब कीड़े निकलकर एक जगह इकट्ठे हो जाएंगे। फिर बच्चे को आधा ग्राम अजवाइन का चूर्ण बासी पानी के साथ सेवन करना है और बड़े व्यक्ति को 2 ग्राम अजवाइन का चूर्ण बासी पानी के साथ सेवन करने से आंतों में मौजूद सभी तरह के कीड़े एकदम से नष्ट होकर मल के साथ बाहर निकल जाते हैं। यह नुस्खा पेट में कीड़ों को नष्ट करने का बहुत ही टॉप घरेलू नुस्खा है। अब आपको दांत किटकिटाने की समस्या को ठीक करने का घरेलू उपाय बताते हैं जो बहुत ही सरल और घरेलू है। इस उपाय को करने के लिए 3 बड़े लाल टमाटर को काटकर काली मिर्च चूर्ण और सेंधा नमक लगाकर खाली पेट शाम को 4-5 बजे के लगभग दिन में 1 बार ही खाना है। टमाटर खाने से 2 घंटे पहले और 2 घंटे बाद तक कुछ भी खाना पीना नहीं है। यदि ज़्यादा ही प्यास लगी है तो पानी पिया जा सकता है और 2 घंटे के बाद भोजन भी सेवन कर सकते हैं। इस उपाय को 5 दिन से लेकर 21 दिन तक आवश्यकता अनुसार किया जा सकता है। इन दोनों घरेलू इलाज से पेट के कीड़े नष्ट होकर नींद में दांत किटकिटाने की परेशानी से हमेशा के लिए छुटकारा मिलता है।
उम्मीद करता हूँ यह जानकारी आपको पसंद आएगी। इसी आशा के साथ ईश्वर आपको सदा सुखी और निरोगी रखें। हरिओम तत्सत।